बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए स्टोरेज के टिप्स और ट्रिक्स लेकर आई हूँ। बहुत फरमाइश थी तो इसलिए मैं छोटी सी वीडियो बना के लेकर आई हूँ। और रेसिपी की तरफ जाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब के रेड बटन को दबाइए और बराबर में दिए गई बेल को क्लिक कीजिए ताकि मेरी रेसिपी आपके पास सबसे पहले आ जाए। अब आते हैं हम सबसे पहले हम मटन को वॉश करने का तरीका बताते हैं। आपके पास अगर बीफ है या मटन है और बकरा ईद का जैसे सीज़न चल रहा है, अगर आपने कुर्बानी कराई है तो भी और नहीं कराई है तो भी जो आप अपने स्टोरेज करने वाले हैं गोश्त को, उसको पहले आप वॉश कर लें और फिर आप स्टोर करें। आपने इसको इसी तरह से जैसी आया और आपने उसको थैलिया में लपेट कर आपने उसको फ्रिज में नहीं रखना है। उससे स्मेल भी रह जाती है और थोड़ा गंदा भी होता है और फ्रिज भी आपका गंदा हो जाएगा। तो बेस्ट तरीका ये होता है कि जो आप स्टोर करेंगे गोश्त वो आप सारा वॉश कर लें और वॉश करने के बाद आपने अपनी इतना तो आपको पता ही होता है सबको ही कि सबके ही माशाल्लाह से रेगुलर बेस पे जो है वो कुर्बानियाँ हो रही होती हैं। सबको पता होता है कि स्टोर करने के वक्त हम लोगों ने जो हमें गोश्त चाहिए, चाहे वो आपने बिरयानी बनानी है, कबाब बनाना है, चपली कबाब बनाना है या फिर सीख कबाब बनाना है, हर किसी का गोश्त अलग अलग करके और उस पर चिट लगा दें या उसी शॉपर ज़िपर बैग जो होता है उसी के ऊपर आप लिख दें मार्कर से कि आपने क्या बनाना है। लेकिन गोश्त को तरीक़ेकार धोने का यही है कि चिकनाई के ऊपर कभी कभी मिट्टी भी लगी रह जाती है, कभी बाल होते हैं, तो आपने इसको अच्छी तरह से रगड़ रगड़ के धोना है। अगर खुले पानी में आप नहीं धो रहे हैं तो एक बड़े से बर्तन में आपने इसको अच्छे से पहले रगड़ रगड़ के धो लेना है, फिर वो पानी आपने ड्रेन कर देना है। फिर अगेन तकरीबन 2 पानी से आपने इसको ज़रूर वॉश करना है गोश्त को भी। और गोश्त को वॉश करने के बाद आपने इसको इसी छन्ने में आपने पानी इसका सारा ड्रेन कर दें और ड्रेन करने के बाद 10-15 मिनट बिल्कुल पानी का एक कतरा ना हो। फिर आप इसको ज़िपर बैग में रखें या किसी चीज़ में भी आप स्टोरेज करके फ्रिज में रखना चाहते हैं रखें, लेकिन गंदा गोश्त कभी भी नहीं रखिएगा। यहीं पर ही आपने गोश्त को साफ़ भी कर लेना है। जो भी चिकनाई हो, बड़ी बोटियां हों तो छोटी कर लें, और अगर चिकनाई है कोई तो आप वो भी रिमूव कर सकते हैं इसी टाइम पे। अगर छिछड़े होते हैं कभी बोटियों में लगे हुए, किसी को पसंद नहीं होते हैं तो वो भी आप यहाँ पर रिमूव कर सकते हैं। गोश्त को क्लीन करके एकदम रखें, आपके लिए आगे के लिए भी आसानी होगी। कोई गेस्ट आया है या आपने घर में बनाना है जल्दी से तो फ़ौरन के फ़ौरन आपने निकाला और फ्राई कर लिया इसको फिर दोबारा से वॉश करने की या पानी में डालने की ऐसी ज़रूरत भी पेश नहीं आएगी। लेकिन यह है कि साफ़ सुथरी थैलियों में रखें, चाहे ज़िपर बैग में रखें, चाहे किसी चीज़ में रखें, लेकिन गोश्त साफ़ होना चाहिए। कोशिश तो यही करें कि ज़्यादा से ज़्यादा गोश्त बांट दिया जाए, वही बेस्ट है। बस ये देखें, अब इसको छन्नी में छोड़ देंगे और उसके बाद आप फ्रिज में रखें या कुकिंग करें तो ये रेडी है। अब आते हैं कीमे की तरफ। तो कीमे को बहुत ज़्यादा तो वॉश नहीं करते हैं, लेकिन बारीक सी छन्नी में आपने इसको रख देना है और या तो ये बड़ी सी पतीली से आपने इसको 1-2 बार डुबो के निकाल लें बाहर, या फिर नल के पानी से आप वॉश कर लें। तो थोड़ा सा पानी बस इसमें से गुजारना ज़रूरी होता है, हल्का सा, इतना ज़्यादा नहीं वॉश करते, लेकिन वॉश ज़रूर करती हूँ मैं। तो हो सकता है बहुत से लोग इसको बिना वॉश के भी पकाते हैं, लेकिन थोड़े हल्का सा ज़रूर वॉश करना ज़रूरी होता है बस। तो ये देखें, बस इसको थोड़ा सा ही वॉश करा है मैंने। बस इस तरह से पानी एक गुज़र जाए इसमें से। अब एक साफ़ पानी गुजार देते हैं और बस अब इसको हम छन्नी में छोड़ देंगे। 15 मिनट के बाद फिर हम दोबारा इसको, बस 15 मिनट के लिए हमने इसको ऐसे छोड़ देना है और 15 मिनट बाद प्रेस करके हमने पानी निकालना है। क्योंकि कभी कभी हम शामी वो जो बनाते हैं सीख कबाब वगैरह, गोला कबाब, उसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, तो उस वजह से इसको छन्नी में रख दें। अब आप इसको कुकिंग करें इसकी या फिर आप इसको स्टोरेज कर लें फ्रिज के अंदर, लेकिन पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, चाहे स्टोरेज करें या आप कुकिंग के टाइम पे। तो बस इसको छोड़ देंगे, इसमें पानी बिल्कुल नहीं, तो वो भी रेडी हो गया। इसी तरह चिकन है, चिकन को हम जब लेकर आते हैं बाज़ार से तो किसी ने मुझसे कहा था कि इसमें गोश्त में से जो है वो ब्लड आ जाता है फ़ौरन। तो आप जैसे ही आप फ्रेश चिकन कटवा के लेकर आते हैं, ये देखें, पहले ये जो चिकन के अंदर ये जो ब्राउन सा गोश्त होता है बिल्कुल जैसे कलेजी के जैसा, तो इसको रिमूव कर देना बहुत ज़रूरी है। इसको कुक नहीं होना चाहिए सालन वाले या किसी भी चीज़ में, तो उससे जो है सालन का पूरा जो स्ट्रक्चर है वो भी एकदम चेंज हो जाता है और थोड़ा टेस्ट भी बदल जाता है। तो इसलिए इसको रिमूव कर दिया आप फ़ौरन अच्छे से। इसको दोनों अंगूठे की मदद से, वो सॉफ्ट सी बोटी सी होती है कुछ छिछड़ा सा, तो उसको आप निकाल दें और अच्छी तरह से इसको वॉश कर लें। कभी कभी इसके खाल के साथ बाल भी होते हैं चिपके हुए, तो वो भी आप रिमूव कर दें। हमें यहाँ पर चिकन बहुत साफ़ सुथरी मिलती है, लेकिन कभी कभी थोड़ा बहुत वो बोटियाँ तो ज़रूर लगी होती हैं, वो कलेजी वाली जो साइडों में हड्डियों के अंदर, पसलियों के अंदर,
उसको रिमूव करना ज़रूरी होता है, वो सालन के साथ कुक नहीं होना चाहिए। ये देखें जैसे इस तरह से अंगूठे की मदद से अंदर अंगूठा डाल के और ये सब रिमूव कर दें। तो ब्लड का मैं आपको बता रही थी कि आप फ्रिज में फ्रेश चिकन ला के नहीं रखें, इसको वॉश करके पूरा पानी उसका ड्रेन हो जाए, जब छन्ने में रख दें, पूरा पानी ड्रेन हो जाए 15-20 मिनट बाद, उसको फिर आपने किसी ज़िपर बैग जो भी आप स्टोरेज करते हैं जिस तरह से भी, फिर आपको स्टोरेज कर सकते हैं। लेकिन आप फ्रेश चिकन ला के एकदम आपने स्टोर कर दिया और फिर आपने कुकिंग के टाइम पे उसको पानी में लाग डाल दिया हो, वो घुल गई हो, ठंड उसका ख़त्म हो गया हो, लेकिन जब वो चूल्हे में जाएगी, जब वो ऑयल के अंदर जाएगी, तो जब आप उसको भूनेंगे तो अंदर से जब वो गर्माई पहुँचेगी अंदर तक, तो जो अंदर ब्लड जम जाता है वो बाहर आ जाता है, उसकी वजह से वो डिश बेकार लगती है। तो कोशिश यही किया करें आप ये कि आपने जैसी चिकन आइए कट के आपने उसको वॉश करके रखना है। अब आप वॉश करके रखें या फिर आप कुकिंग के लिए रेडी है चिकन, देखें बस इसको इस तरह इस टाइम पे आपने 10-15 मिनट ऐसे छोड़ दें, पानी सारा ड्रेन हो जाएगा, फिर आप स्टोरेज करें या फिर आप कुक करें। लेकिन फ्रेश चिकन को एकदम से आपने फ्रिज में नहीं रखना होता है, पहले आप वॉश करें और फिर फ्रिज में रखें। उम्मीद करती हूँ आपको ये पसंद आएगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।